हेलो दोस्तों, आप सभी का पीके टी सीरीज में स्वागत है। मैं आज आप लोगों को बताऊंगा कि इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट कैसे दें, कैसे पता करें ऑनलाइन कि इंग्लिश का मेरा टाइपिंग कितना है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सिंपली आपको क्रोम को ओपन करना है। क्रोम को ओपन करने के बाद यहाँ डेस्कटॉप कर लेते हैं। न्यू टैब, डेस्कटॉप साइड, यहाँ पर लिखेंगे इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट। इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट सर्च मारेंगे। ये देखिए मेरा खुल गया। सिंपली आपको यहाँ पर जाना है फ्री टाइपिंग टेस्ट एंड ए सर्टिफिकेट, यहाँ पर क्लिक करेंगे सिंपली और थोड़ा नीचे स्किप करेंगे। यहाँ पर लिख रहा है टेक ए टाइपिंग टेस्ट, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे स्टार्ट टाइपिंग नाउ। अब इसको लिखना शुरू करेंगे जो लिखा है। चलिए हम शुरू करते हैं, देखते हैं हमारा टाइपिंग कितना है। देखिए यहाँ पर मेरा टाइपिंग आ गया 35.2। एक्सरी है जो ये 88 है। इसका ऑनलाइन सर्टिफिकेट भी देता है। देखिए मेरा आ गया सर्टिफिकेट, बेसिक सर्टिफिकेट लिख रहा है ना, यहाँ पर खुल रहा है, थोड़ा समय लगेगा। इसमें बताएगा कि मेरा टाइपिंग स्पीड कितना है। इसको लॉगिन कर कर आप देख सकते हैं, अपना सर्टिफिकेट बना सकते हैं ऑनलाइन। चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब करिएगा।